खांसी जुकाम की समस्या दिखने में छोटी सी है, किंतु जीवन के बड़े बड़े कामों को रोक देती है। बच्चे पढ़ नहीं पाते, बड़े काम ढंग से नहीं कर पाते, शरीर कमजोर होने लगता है, भयंकर से भयंकर रोग आपको होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसी समस्याओं को कैसे जड़ से उखाड़ कर फेंका जा सकता है? योग व आयुर्वेद के माध्यम से। यह है वात नीति का अभ्यास। इसके लिए अपनी ग्रीवा को 60 डिग्री ऊपर उठाया, नेत्र बंद कर ली और जितनी तीव्रता और जितने वेग के साथ, जितनी फोर्स और स्पीड के साथ श्वास प्रश्वास कर सको कर जाना। ऐसे सहजता से वापस आ गए। कुछ आयुर्वेदिक उपाय भी मैं बता दूं। सिद्ध च्यवनप्राश, ये सिद्ध की हुई औषधि है। इससे आप बुढ़ापे से पुनः यौवन की ओर आ सकते हो। इतनी शक्तिशाली औषधि है।